तो ये एलईडी टीवी सैमसंग की है लोकल वाली। तो इसमें एलईडी नहीं आ रही है, देखो गाइस, मतलब लाइट नहीं आ रही है। इसे ऑन कर रहे हैं हम, देखो ऑन हो गई है ये, लेकिन लाइट नहीं आ रही। जो इसके डिस्प्ले के पीछे लाइट होती है वो ख़राब हो गई होगी शायद। इसको हम सही करेंगे तो आपको दिखाएंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो इसको हार्डवेयर रीसेट मार के देखेंगे। इसके पीछे एक बटन होगा जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। देखो उसमें पावर लिखा है सबसे ऊपर वाले बटन पे, आपके भी कहीं पे लिखा होगा। तो उसको 30 सेकंड तक दबाना है और ये इस प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है।